नमस्कार, मैं पुष्पा श्रीवास्तव शैली, रायबरेली, उत्तर प्रदेश से आप सबके समक्ष एक कविता प्रस्तुत करना चाह रही हूँ जो प्रकृति से जुड़ी हुई है। कविता का शीर्षक है धरा कह रही है। प्रस्तुत है रचना आपके सम्मुख। लौटा दो सावन की बौछार फिर से, लौटा दो सावन की बौछार फिर से, सुबकते सुबकते धरा कह रही है। लौटा दो सावन की बौछार फिर से, सुबकते सुबकते धरा कह रही है। तप कर तड़प कर वो आंखें बिछाना, तप कर तड़प कर वो आंखें बिछाना, मगर मेघ पाहुन का फिर भी ना आना। कि बतियाते वृक्षों की शाखों से पत्ते, बचेगा चिड़ैया का अब नीड़ कैसे। बतियाते वृक्षों की शाखों से पत्ते, बचेगा चिड़ैया का अब नीड़ कैसे। चिंता गजब की हृदय में समाकर, चिंता गजब की हृदय में समाकर, हिमालय से रोकर हवा कह रही है कि लौटा दो सावन की बौछार फिर से, सुबकते सुबकते धरा कह रही है। अब तो कभी हो सकेगी ना पूरी, अब तो कभी हो सकेगी ना पूरी, सागर की मीठी नदी की प्रतीक्षा। कहने लगा सिंधु नदियों से मिलकर, प्रिय तेरा धूमिल हुआ कैसे मुखड़ा। कहने लगा सिंधु नदियों से मिलकर, प्रिय तेरा धूमिल हुआ कैसे मुखड़ा। नदी बोली बचकर चली आई हूँ मैं, नदी बोली बचकर चली आई हूँ मैं, कि श्वासों में मेरे जहर घुल रही है, कि श्वासों में मेरे जहर घुल रही है। कि लौटा दो सावन की बौछार फिर से, तड़पते तड़पते धरा कह रही है। लौटा दो सावन की बौछार फिर से। छुपा चांद बादल में छुप छुप के निकला, छुपा चांद बादल में छुप छुप के निकला, तारों को मिलने लगा फिर से मौका। क्या कहते हैं ये तारे, कहाँ खो गई चांदनी की वो चादर, कहाँ खो गई चांदनी की वो चादर, जिसे ओढ़कर चांद इतराता रहता। कहाँ खो गई चांदनी की वो चादर, जिसे ओढ़कर चांद इतराता रहता। मेरी चांदनी की धवल रश्मियों को, चांद कहता है तारों से कि मेरी चांदनी की धवल रश्मियों को न जाने किसी की नज़र लग गई है। कि लौटा दो सावन की बौछार फिर से, सुबकते सुबकते धरा कह रही है। धरा धैर्य खो देगी, धरा धैर्य खो देगी, अंबर जलेगा, धरा धैर्य खो देगी, अंबर जलेगा। प्रलय जल का होगा ना जीवन बचेगा। बहुत हो गया, बहुत हो गया, अब तो उत्पात रोको, प्रकृति की धरोहर से खिलवाड़ रोको। हरे वृक्ष कटकर पड़े शव के जैसे, हरे वृक्ष कटकर पड़े शव के जैसे, कि संध्या से मिलकर क्षमा कह रही है। कि लौटा दो सावन की बौछार फिर से, सुबकते सुबकते धरा कह रही है। कि लौटा दो सावन की बौछार फिर से, तड़पते तड़पते धरा कह रही है। धन्यवाद।